स्कूल की छुट्टी मारो और ट्यूशन तुम मत जाओ। और फिर बाप जो ऐतिहासिक मार लगाएगा ना, ओहो, अगर ये मुझे स्कूल ना जाने के लिए बोलेगी ना तो मैं तो छुट्टियों में भी जाऊंगा, क्योंकि ये नहीं बनना मुझे। पान की दुकान खोलो और सबको चूना लगाओ, रात को तुम जागो और दिन में तुम सो जाओ। पान की दुकान चूना लगाने के लिए खोलते हैं? इस चाची चूची का यही है यार। अगर ये क्रिकेट में जाएगी तो फिक्सिंग करेगी, और अगर पॉलिटिक्स में जाएगी तो करप्शन, क्योंकि ऐसे जिंदगी कभी ना मिले दोबारा। No desvíes la mirada, quédate cerca de mí। मुझको बाहों में तुम घेरो। यार आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो यार सब्सक्राइब करो।